ये है जंगल का गुंडा हनी बैजर, जो नाश्ते में बिच्छू खाता है और किंग कोबरा के जहर का नशा करता है। फिर पूरे 24 घंटे नशे में धुत पड़ा रहता है और उठते ही दोबारा जहर का नशा करने निकल पड़ता है। और बात यहीं खत्म नहीं होती, ये अपने से कई गुना बड़े जानवरों से भी पंगा ले लेता है। वन टाइम में शेर और चीते के बच्चों की किडनैपिंग भी कर लेता है और डरता तो शेर के बाप से भी नहीं। इसीलिए इसे दुनिया का सबसे निडर जानवर कहा जाता है। दिमाग इतना तेज कि इसे कहीं भी बंद कर दो, ये दिमाग लगाकर भाग ही जाएगा। शेर की तो हालत ये है कि वो इससे 2 कदम पीछे ही रहता है, क्योंकि शेर जीत सकता है लड़ाई में, लेकिन अपनी सबसे कीमती चीज खोने का रिस्क नहीं लेता, क्योंकि ये वहीं वार करता है जहाँ शेर की इज्जत बसती है।